Good morning, students. Next chapter that we will do of English grammar is chapter number 3, nouns, singular and plural. Okay, इस chapter में हम लोग singular and plural nouns study करेंगे. Okay, so let us read. Circle the nouns in the sentences given below. The boy plays with a ball. The boys are playing with cards. See, first sentence, the boy plays with a ball. इनमें कौन कौन से nouns हैं? Boy and ball. Okay, second sentence, the boys are playing with cards. Again, इसमें कौन कौन से nouns हैं? Boys, cards. Okay? So, students, इन दोनों में एक difference आपने देखा. The boy plays with a ball. यहाँ one boy, one ball से खेल रहा है. Okay? In the second sentence, the boys are playing with cards. इसमें two boys are playing with many cards. है ना? तो यहाँ पर one से ज़्यादा boys हैं. तो जब singular होता है noun, तो उसको हम लोग simple word लिखते हैं, boy. Okay? जब ये boy plural में change हो जाएगा, तो हम लोग किस तरह लिखते हैं? We add s. हम लोग noun में s add कर देते हैं, तो क्या हो जाता है? Boys. Cards. Many cards है ना? तो इसलिए हम लोग plural form में लिखेंगे. तो हमने plural बनाने के लिए क्या करा? We added s to the word. Okay? तो students, singular और plural क्या होता है? Singular is one and plural is more than one. Okay? Like third sentence में देखिए, Vicky has a pet. Vicky, one boy, a pet जब कहा, तो यानि कि only one pet. Okay? That means यहाँ दोनों singular है. Fourth sentence देखिए, Vikram has three toys. Vikram, one boy, लेकिन उसके पास toys कितने हैं? Three, that is more than one. इसका मतलब ये plural form में आ गया. तो जब plural form लिखना होता है, तो हम लोग s add कर देते हैं. So, toy में toys हो गया. It is plural. Okay. So, what are singular nouns? When we talk about any single noun, it is called singular noun. Like example, boy, ball in the first sentence and pet in the third sentence. Okay? जब single noun या one noun के बारे में बात होती है, तो उसको हम लोग कहते हैं singular noun. Okay? When we talk about more than one noun, it is called plural noun. जब हम एक से ज़्यादा nouns के बारे में बात करते हैं, तो वो क्या हो जाता है? Plural noun हो जाता है. For example, boys, cards in the second sentence and toys in the fourth sentence. Okay? Have a look now. I eat an apple for breakfast. Sam eats two oranges for breakfast. Okay? I eat an apple. That means one apple. Okay? Sam eats two oranges. तो जब two हो गए, plural हो गया, तो orange से क्या हो गया? Oranges. Add हो गया. S add हो गया उसमें. Next. John has a pet dog. John has a pet dog. जब a use होता है या an use होता है, that means we are talking about singular noun. Okay? Nancy bought some bananas. Some यानि कि uncountable. वन से ज़्यादा बनानास थे, तो वी हैव एडेड एस टू द नाउन. गीता रीड्स अ नॉवल, वन नॉवल. निक रिसाइट्स द पोएम्स रिटन इन द बुक. ओके, निक रिसाइट्स द पोएम्स यानी कि मोर देन वन पोएम. तो उसके लिए उसको प्लूरल बना दिया गया है. एंड हाउ डू वी चेंज द सिंगुलर नाउन टू प्लूरल नाउन? मोस्ट ऑफ द टाइम वी चेंज इट बाय एडिंग एस टू द नाउन. नाउन में एस ऐड कर देते हैं, तो वो हमारा प्लूरल नाउन हो जाता है.
come to the next page, number 12. When the noun refers, देखिए, when the noun refers to one, it is called singular. जब one noun होता है उसको कहते हैं singular. And when it refers to more than one, it is called plural. Okay? और जब one से ज़्यादा होता है, more than one होता है, तो उसको कहते हैं plural noun. Okay? Now we will learn formation of plurals. किस तरह हम लोग singular noun को plural noun में change करेंगे? There are different rules. ठीक है, वो हम इसमें learn करेंगे. See the first one. Most singular nouns form the plural by adding s. Okay? Most of the singular nouns जो होते हैं उनको जब हम लोग plural में convert करना चाहते हैं तो किस तरह करते हैं? We simply add s to the noun. Like apple becomes apples. S add कर देंगे तो apples हो गया, वो हमारा plural noun हो गया. Okay? Orange, oranges. Novel, novels. Pen, pens. Ball, balls. Doctor, doctors. So students, इन सारे sentences, इन सारे words में हमने जब इनको plural में change करना था तो हमने क्या करा? Simply s add कर दिया and they have become plural. Second rule देखिए क्या दिया हुआ है, किस तरह हम लोग different words जो हैं उनको चेंज करते हैं. अ सिंगुलर नाउन एंडिंग इन एस एक्स जेड सी एच एस एच ओ फॉर्म्स प्लूरल बाय एडिंग ई एस. ओके, जितने भी वर्ड्स हैं उनके लास्ट में जो एंड करते हैं इन से, जैसे कि एस एक्स जेड सी एच एस एच ओ, जितने भी वर्ड्स में ये वाले लेटर्स लास्ट में आते हैं उनको जब हम लोग प्लूरल में चेंज करेंगे तो हमें क्या ऐड करना होता है? वी डू नॉट ऐड एस, हमें ई एस ऐड करना होता है. लाइक सी द एग्जांपल्स, बॉक्स बिकम्स बॉक्सेस. इसमें एक्स है ना लास्ट में बॉक्स में, तो हम इसमें ई एस ऐड करेंगे तो ये क्या हो गया? हमारा बॉक्सेस हो गया. बेंच में देखिए लास्ट में एंड किससे हो रहा है? सी एच, तो हम इसमें ई एस ऐड करेंगे, इट विल बिकम बेंचेस. बस, बस में एंड में क्या है, कौन सा लेटर है? एस, तो इसमें हम लोग ई एस ऐड करेंगे, देन इट विल बिकम बसेस. पटेटो, ओ है एंड में तो इसमें हम लोग ई एस ऐड करेंगे. ओके, इट विल बिकम पटेटोज. सो स्टूडेंट्स यू सी, जितने भी वर्ड्स में ये वाले लेटर्स एंड में आते हैं, जैसे कि एस एक्स जेड सी एच एस एच ओ, उनको हम जब प्लूरल में चेंज करेंगे तो हमें ई एस ऐड करना होगा वर्ड में. ओके, सी द थर्ड फॉर्मेशन. एक और कौन सा फॉर्मेशन है? अ सिंगुलर नाउन एंडिंग इन अ कॉन्सनेंट प्लस वाई मेक्स प्लूरल बाय ड्रॉपिंग द वाई एंड एडिंग आई ई एस. ओके, जितने भी वर्ड्स हैं उनमें एंड में वाई है और वाई से पहले एक कॉन्सोनेंट है, कोई वोवल नहीं दिया हुआ है, वोवल नहीं होगा. ओके, कॉन्सोनेंट्स आर अपार्ट वोवल्स. हमारे फाइव वोवल्स होते हैं ना, ए ई आई ओ यू. इन फाइव वोवल्स के अलावा जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं इंग्लिश में उनको हम कॉन्सोनेंट्स कहते हैं, है ना. तो फिर जो वर्ड्स वाई से एंड करता है और वाई से पहले कौन सा लेटर होगा? एक कॉन्सोनेंट होगा, तो उसको हम लोग प्लूरल में कैसे चेंज करेंगे? हम लोग वाई को ड्रॉप कर देंगे, यानी कि वी विल कैंसिल वाई, वाई हटा देंगे और वाई की प्लेस में क्या लिखेंगे, क्या ऐड करेंगे? आई ई एस. लाइक सी द फर्स्ट एग्जांपल, कॉपी, सी ओ पी वाई, एंड वाई से कर रहे हैं, वाई से पहले एक कॉन्सोनेंट है पी. ओके, तो कॉपी विल बिकम कॉपीज. और कैसे चेंज करा है? सी ओ पी किया, वाई हमने ड्रॉप कर दिया यानी कि वाई हटा दिया और वाई के प्लेस में क्या ऐड कर दिया है? आई ई एस. ओके, सो कॉपी हैज बिकम कॉपीज. सेम वे लेडी, वाई में एंड कर रहा है, वाई से पहले हमारा एक कॉन्सोनेंट डी दिया हुआ है, सो लेडी विल बिकम लेडीज.
In place of Y, we have added IES. Again, baby, babies. Y हटा दिया, IES add कर दिया. So, it has become babies. Cherry will become cherries. Y है, उससे पहले कौन सा consonant दिया हुआ है? R दिया है. तो, we drop Y and add IES. Cherries. Okay? See the next one. A singular noun ending in a vowel plus y makes plural by adding s. Okay, अभी हमने क्या पढ़ा था कि y से पहले अगर consonant है तो हम लोग y drop करके ies कर देते हैं. लेकिन जब y से end कर रहा है word, लेकिन उससे पहले एक vowel है, तो हम उसमें जो है y drop नहीं करेंगे. उसमें क्या करेंगे? Simply s add करेंगे. Like boy, boy है ना, Y से एंड कर रहा है बॉय, लेकिन Y से पहले एक वोवल दिया हुआ है ओ, तो इसलिए हम लोग इसको सिंपली S एड करके इसको प्लूरल बनाएंगे. बॉयज, की अगेन वोवल है Y से पहले, तो कीज, S एड करेंगे सिंपली. डे अगेन वोवल, डेज, DAYS. ओके, मंकी में भी देखिए एक वोवल ही दिया हुआ है Y से पहले, तो इस वजह से हम लोग इसमें भी S ही एड करेंगे. ओके, see the next formation. A singular noun ending with F or FE makes plural by replacing F or FE with VES. जो nouns F या FE से end होते हैं, जो भी words में last में F हो या F ही E हो, तो फिर जब हम उनको प्लूरल में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे? F या FE को ड्रॉप कर देंगे, हटा देंगे, और इनकी प्लेस में हम लोग क्या लिखेंगे? VES. Like see the example, KNIFE. ये FE से एंड हो रहा है, नाइफ है ना, FE. तो जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे प्लूरल में तो क्या करेंगे? एफ ई को ड्रॉप कर देंगे, हटा देंगे, और एफ ई के प्लेस में वी ई एस लिखेंगे. इट विल बिकम नाइव्स. नाइफ विल बिकम नाइव्स. ओके, लाइफ एफ ई में एड हो रहा है, अगेन वी विल कैंसिल एफ ई, हटा देंगे, ड्रॉप एफ ई एंड एड वी ई एस. सो लाइफ विल बिकम लाइव्स. वाइफ विल बिकम वाइव्स. थीफ F में एड हो रहा है, एंड हो रहा है, तो फिर अगेन F को ड्रॉप करेंगे, VES एड कर देंगे. Thief विल बिकम thieves. Half विल बिकम halves. Leaf विल बिकम leaves. ओके, सी द नेक्स्ट वन. Sometimes we add plural, we make plural of the following nouns as given below. They are also known as irregular plurals. Okay, कुछ plurals जो होते हैं ना, उनके spellings change होती हैं, उनके words हल्के से change हो जाते हैं. तो ऐसे plurals जो होते हैं, इस तरह के जो nouns होते हैं, जो जिनकी spellings words change हो जाते हैं, उनको हम कहते हैं irregular plurals. Okay, like see, M A N, man is singular, और इसका plural क्या होगा? M E N, men. Okay, same way woman का plural होगा women, M E N. Okay, child का plural क्या होता है? Children. Okay, see word हमारा change हो जाता है, child से children बन गया. Okay, tooth is singular, one tooth, और जब प्लूरल होगा तो हो जाएगा तीत. तूत का प्लूरल होता है तीत. फुट का प्लूरल विल बी फीट. माउस का प्लूरल इज माइस. स्टूडेंट्स, ये ऐसे टाइप के वर्ड्स जिनके वर्ड्स चेंज हो जाते हैं, जिनके नाउन्स प्लूरल में कन्वर्ट करते वक्त चेंज हो जाते हैं, उनको कहते हैं इररेगुलर प्लूरल्स. Now see the last one. Last formation of plurals क्या है? A few nouns have the same singular and plural forms. कुछ nouns ऐसे होते हैं जिनका singular और plural जो होता है same होता है, उनमें कोई changes नहीं होती हैं. Like fish remains fish. Okay?
जब सिंगुलर होगा तब भी हम फिश पढ़ेंगे और जब प्लूरल होगा तब भी फिश ही पढ़ा जाएगा. ओके, शीप विल रिमेन शीप, शीप शीप ही रहेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं आएगा. ओके, डियर डियर रहेगा, स्पीशीज विल रिमेन स्पीशीज, सिंगुलर के लिए भी और प्लूरल के लिए भी. ओके, सो स्टूडेंट्स, किस तरह हम लोग सिंगुलर से प्लूरल में फॉर्म करते हैं, ये आपको ये अच्छी तरह याद रखना पड़ेगा कि वर्ड इस लेटर से एंड हो रहा है तो मुझे इस तरह ही एंड इस चेंजेस लाने हैं. ओके, यू विल हैव टू कीप ऑल दीज पॉइंट्स इन माइंड.